ઝડપાયા નર્મદા જિલ્લામાં એમડી ડ્રગ્સ નો સૌ પ્રથમ કેસ નોંધાયો રાજપીપલા પાસે રહેતા ફિરોજભાઈ લાલુભાઈ ગોરી રાજપીત ખત્રીવાડ પાસે રહેતા અલ્તાફ હુસેન સોલંકી અને એમની સાથે ઝઘડિયાના દીપડા ગામનો સાદા ઉર્ફે સાબુદીન શેખ નામનો વ્યક્તિ પણ ઝડપાયો છે આ ત્રણ યુવકોની નર્મદા એસઓજી પોલીસ દ્વારા નશાયુક્ત પદાર્થ સાથે ધરપકડ કરવામાં આવી છે નર્મદા એસઓજી પોલીસને મોટી સફળતા મળી છે સિત્તેર હજાર રૂપિયાના એમડી ડ્રગ સાથે બે આરોપીઓને સ્થળ ઉપરથી ઝડપી પાડ્યા વધુ ઉત્પાદન બાદ અન્ય એક આરોપીને પણ ઝઘડિયા ખાતેથી ઝડપી પાડ્યો હતો નર્મદા જિલ્લા પોલીસ અધિક્ષક વિશાખા ડાબલાલ દ્વારા સમગ્ર મામલે માહિતી આપવામાં આવી છે બે આરોપીના ચાર દિવસના રિમાન્ડ કોર્ટે મંજૂર કર્યા છે આરોપીઓ ડ્રગ્સ ક્યાંથી લાવ્યા તેમની મોડસ ઓપરેન્ડી શું છે તે દિશામાં પોલીસ વધુ તપાસ હાથ ધરી રહી છે જોકે અંતરિયાળ આદિવાસી જિલ્લામાં આટલું મોઘો જોખમી એમડી ડ્રગ્સ મળી આવતા ચિંતાનો વિષય બન્યો છે બ્યુરો રિપોર્ટ પાલેટ કલકી ડેટમે એસઓજી કી ટીમને એક બહુત અચ્છા કેસ કિયા હે જીસમે જો પહેલી બાર નર્મદા જિલ્લા કે ઇતિહાસમાં एम डी ड्रग्स पकड़ा गया है इसकी मात्रा सात ग्राम है जो तो इसकी मार्केट वैल्यू है वो करीबन सत्तर हजार के करीब है दो आरोपी स्पॉट पर ही पकड़े गए हैं पूछताछ करने के बाद हम लोगों को एक आरोपी का और नाम मिला जिसको हमने कल रात को अटक किया है इसमें हमें चार दिन की रिमांड मिली है जो दो आरोपी हैं और जो तीसरा आरोपी हमें जो जिसको हमने पकड़ा है उसको अभी हम कोर्ट में प्रोड्यूस करके उसमें भी रिमांड पर कर ट्राई करेंगे इसमें हमारा मेन मोटिव ये है कि जो भी ड्रग का नेटवर्क चल रहा है जहाँ से भी सप्लाई हो रहा है जो भी इसको जो छोटे पेडर्स हैं या जो पेडर्स जहाँ से ये वस्तु लेकर आते हैं तो हमको पूरा नेटवर्क उजागर करके उसका हम लोग उसको प्रॉपरली रूट आउट कर दें सिस्टम से ये हम लोगों की इसमें कोशिश रहेगी इसमें ये पहले प्रोहिबिशन के के केस में इनके खिलाफ केसेस हुए हैं प्रोहिबिशन से रिलेटेड जिसमें टाइम पे कार्रवाई भी की बट ये प्रोहिबिशन से फिर ये अभी एम के धंधे में इन्वॉल्व होने लग गए हैं तो अभी हमने इनके ऊपर केस किया है ये पूछताछ कर रहे हैं जैसे जैसे कि मैंने बताया कि अभी वो रिमांड पर हैं तो अभी हम लोगों को ये पता लग रहा है कि अलग अलग एरिया से इनका कुछ नेटवर्क होता था फिलहाल हम लेयर बाय लेयर जा रहे हैं तो जिसमें जो इनका ये हमने जो ग्राउंड लेवल वर्कर है उनको पकड़ा है भी ये जो लता है इसको हम लोग झगड़िया से लेकर आए हैं तो उसको आगे पूछताछ करके हमें पता लगेगा कि वो कहाँ से लाता था अभी हम लोगों का प्रिलिमिनरी स्टेज पे इन्वेस्टिगेशन है जैसे जैसे आगे हम लोगों को इन्फॉर्मेशन आएगी हम आपके साथ शेयर करेंगे इसमें आ, जो एन डी पी एस एक्ट है वो हर आ, किस कैटेगरी का ड्रग है किस क्वांटिटी में पाया गया है उसके बेसिस पे इसमें सज़ा होती है तो बहुत स्ट्रॉन्ग तो जोगवाई भी है सज़ा की इसमें दस साल से ऊपर की भी सज़ा होती है तो वो डिपेंड करता है कि क्या क्वान्टिटी है किस वो अपना खुद के सेल्फ यूसेज के लिए भी लाते थे और वो दूसरों को भी इसमें जो इंटरेस्टेड होता है उसका अपने आगे से ये नेटवर्क या इंस्टाग्राम कॉलिंग के थ्रू या व्हाट्सएप के थ्रू ये अपना आगे भी इसमें सप्लाई करते थे